अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू डॉक्टर तैयब असिस्टेंट फार्मासिस्ट चैनल। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बच्चों की खांसी के लिए 5 बेहतरीन सबसे ज़्यादा और मल्टीनेशनल सिरप के बारे में। अगर आपका बच्चा ड्राई कफ, वेट कफ या चेस्ट कंजेस्शन का शिकार है तो ये वीडियो स्पेशल आपके लिए है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बच्चों में खांसी दो तरह की होती है, ड्राई कफ, वेट कफ। जबकि ड्राई कफ ये बगैर बगलम की होती है, रात को ज़्यादा होती है, इसमें गले में खराश होती है। वेट कफ ये बगलम वाली खांसी होती है, इसमें सांस में भारीपन होता है और छाती पर बोझ सा होता है। बच्चों में खांसी होने की 3 रीज़न है। पहले नंबर पर आता है वायरल इन्फेक्शन, कोल्ड या फ्लू। दूसरे नंबर पर आता है चेस्ट कंजेस्शन। तीसरे नंबर पर आता है एलर्जी या वेदर चेंज। ये वो 3 रीज़न हैं जिसकी वजह से बच्चों में खांसी हो सकती है। वायरल इन्फेक्शन होता है वो 2 से 5 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ उन 5 मल्टीनेशनल सिरप के बारे में जो कि बच्चों की खांसी के लिए इस्तेमाल होते हैं। पहले नंबर पर आता है एसीफेल सिरप जो कि बगलम वाली खांसी के लिए इस्तेमाल होता है। ये बगलम को पिघलाता है, सांस को खोलता है और खांसी को कम करता है। डोज की बात करें तो 2 से 3 हाफ चम्मच एक दिन के अंदर दिए जा सकते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो कभी कभार नींद आ सकती है या हल्की सी पेट में गड़बड़ हो सकती है। दूसरे नंबर पर आता है म्यूकोसॉल्वेंट्स जो कि चेस्ट इन्फेक्शन या हैवी बगलम के लिए इस्तेमाल होता है। ये सिरप भी बगलम को बाहर निकालता है जब बच्चे की चेस्ट पर हैवी कंजेस्टेंस हो, सांस भारी लगे। तो इसकी बात करें तो वो बच्चा जिसकी एज 2 ईयर से 5 ईयर के दरमियान हो तो हाफ चम्मच दिन में 2 बार दिया जा सकता है। अगर चेस्ट इन्फेक्शन के साथ बच्चे को फीवर हो तो उसमें भी ये बेहतरीन सिरप है। तीसरे नंबर पर आता है टॉप लेक्सिल सिरप। ये भी एक मल्टीनेशनल सिरप है। ये ड्राई कफ के लिए इस्तेमाल होता है। जब बच्चे को खुश्क खांसी हो तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। जब बच्चे को रात में बार बार खांसी है तो ये इसमें दिया जा सकता है। डोज की बात करें तो वो बच्चा जिसकी एज 2 से 6 ईयर हो तो उसको रात में आधा चम्मच दिया जा सकता है। दिन में ना दें, वार्निंग है, क्योंकि ये सिर्फ रात को दिया जा सकता है, इससे नींद आ सकती है। बेनेलिन सिरप जो कि एक मल्टीनेशनल सिरप है, ये मल्टी सिम्टम सिरप है क्योंकि ये खांसी के साथ अगर बच्चे की नाक बह रही है, गला खराब है या बुखार है उसमें भी बेहतरीन है। अगर डोज की बात करें तो वो बच्चा जिसकी एज 2 ईयर से लेकर 6 ईयर के दरमियान है तो उसको हाफ चम्मच दिन में 2 मरतबा दिया जा सकता है। 5वें नंबर पर आता है साइनकोड सिरप जो कि बहुत ज़्यादा ड्राई कफ के लिए इस्तेमाल होता है। वो बच्चा जिसको बहुत ज़्यादा ड्राई कफ हो और वो रात को सो भी ना सके तो उसके लिए ये बेहतरीन सिरप है। डोज की बात करें तो वो बच्चा जिसकी एज 2 ईयर से लेकर 5 ईयर्स के दरमियान हो तो उसको दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल कराया जा सकता है। अब उन बातों का जिक्र कर लेते हैं जो कि खांसी का सिरप इस्तेमाल कराने के साथ साथ ख्याल रखना चाहिए। वो ये है कि जब बच्चे को पानी पिलाया जाए तो वो गर्म पिलाया जाए। 1 साल से कम एज का बच्चा जिसकी एज 1 साल से कम हो उसको शहद का इस्तेमाल ना कराया जाए। दूसरे नंबर पर मेन चीज़ जो ये है कि बच्चे का जो रूम होता है वो साफ़ सुथरा रखा जाए। जिस रूम में बच्चा रह रहा है वहाँ पे डस्ट वगैरह नहीं होनी चाहिए। और एक मेन चीज़ वो ये है कि जब बच्चे को खांसी हो जाती है ज़्यादातर माओं का ये ख्याल होता है कि बच्चे को दूध नहीं पिलाना चाहिए। दैट्स नॉट अ रियली गुड, ये अच्छी बात नहीं है। जब बच्चे को खांसी हो तो उसके साथ दूध पिलाया जा सकता है, ये गलत फहमी है। अगर 3 दिन गुजर गए हैं, सिरप इस्तेमाल करा रहे हैं और बच्चे की खांसी ठीक नहीं होती, काइंडली उस बच्चे को साथ किसी अच्छे हॉस्पिटल ले जाएं जहां कोई अच्छा चेस्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर हो, उसको जाके चेक करवाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।